अभी यहाँ पे एक बहुत सुंदर सी चिड़िया उड़ रही थी दोस्तों। सोचे कि एक वीडियो बनाकर उसका अच्छा से एकदम गाना डालकर पोस्ट करेंगे, बहुत सारा लाइक आएगा, सब्सक्राइब बढ़ेगा। चिड़िया भी इतना जलन खोट है कि अभी तुरंते उड़ के किधर भाग गई ना पता नहीं चल रहा है। खैर इसी का मजा लीजिए। लेकिन जो बोलिए, फिल्टर में तो नेचर कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत दिखने लगता है ना। वही रियलिटी वाला फेस रियल में देखो तो रियल में भी अच्छा ही लग रहा है दोस्तों। अब फ़िल्टर लगा लगा के फेस पे तो आदत हो गया है ना कि अब समझ में ही नहीं आता है कि ज़िंदगी फ़िल्टर वाली है या बिना फ़िल्टर वाली। हवा बहुत अच्छी चल रही थी दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। सब्सक्राइब।